भारतीय जनता पार्टी ने बहुमत हासिल करने के बाद यह फैसला किया कि इस राज्य का नेतृत्व यदि किसी के हाथों में दिया जाना चाहिए तो मनोहर लाल जी खट्टर जैसे फकीर के हाथों में दिया जाना चाहिए। आज 18 अगस्त को हरियाणा की सरकार जन आशीर्वाद के लिए राज्य के विभिन्न जिलों में कूच कर चुकी है। कालका से काली देवी मंदिर में हवन अनुष्ठान के उपरांत मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अपने मंत्रिमंडल सहयोगियों के साथ जन आशीर्वाद यात्रा में सवार हो चुके हैं। आज वे पंचकूला, अम्बाला, यमुनानगर, 19 अगस्त को कुरुक्षेत्र और अम्बाला को, 20 अगस्त को कैथल व करनाल और 22 अगस्त को पानीपत की नई सब्जी मंडी में एक विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे और इसी प्रकार 6 सितंबर को समस्त हरियाणा का दौरे का समापन करते हुए 8 सितंबर को रोहतक में एक विशाल रैली का आयोजन कर हरियाणा की जनता से आशीर्वाद मांगा जाएगा। जन आशीर्वाद यात्रा में मुख्यमंत्री के सारथी बने करनाल लोकसभा क्षेत्र से उनके विश्वस्त साथी सांसद संजय भाटिया, जो कि इन जन आशीर्वाद यात्रा के संयोजक हैं। मुख्यमंत्री के साथ उनके सहयोगी सभी मंत्री, सभी सांसद, सभी विधायक और पार्टी संगठन के सभी प्रमुख पदाधिकारी उनके काफिले में उनके संग रहेंगे। यह जन आशीर्वाद यात्रा 3 दिनों के 5 चरण में संपन्न होगी। इस बीच सरकार से संबंधित जरूरी फाइलों को वे रथ यात्रा के दौरान ही निपटाया करेंगे। यहाँ तक तो एक हो सकता है, लेकिन अंतर ये है उनका परिवार, उनके बेटे, उनके बेटियां, उनके रिश्तेदार, उनके 4 दीवारी के अंदर रहने वाले रिश्तेदार, वो उनका परिवार। लेकिन भाइयों बहनों, भारतीय जनता पार्टी ने जो संस्कार हमको दिया है, हमारा भी परिवार है, लेकिन हमारा परिवार हरियाणा की 2.5 करोड़ जनता है। इस 2.5 करोड़ जनता के लिए करना है। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं 2014 में जब चुनाव हुआ था, उस समय श्रीमान मनोहर लाल जी खट्टर को भारतीय जनता पार्टी ने हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में आपके सामने पेश नहीं किया था और न तो इनके अतिरिक्त किसी को भी मुख्यमंत्री के रूप में पेश किया था। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी बन चुके थे और भारतीय जनता पार्टी हरियाणा राज्य में उस समय चुनाव लड़ रही थी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने बहुमत हासिल करने के बाद यह फैसला किया कि इस राज्य का नेतृत्व यदि किसी के हाथों में दिया जाना चाहिए तो मनोहर लाल जी खट्टर जैसे फकीर के हाथों में दिया जाना चाहिए। स्मरण रहे कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल लोगों के बीच आत्मविश्वास से भरपूर होकर जा रहे हैं, क्योंकि अतीत के प्रत्येक सरकार अपने कार्यालय की सड़कें, इंफ्रास्ट्रक्चर, स्कूल, अस्पताल व अन्य विकास कार्य अपनी उपलब्धियों की सूची में रखती आई है। लेकिन मनोहर लाल की यह सरकार हरियाणा में पहली ऐसी सरकार है जो ताल ठोक कर कहती है कि वह ईमानदार सरकार है। मसलन पारदर्शिता सरकार का सुशासन मंत्र रहा। शासन व्यवस्था को ऑनलाइन करके निश्चय ही सरकार ने पारदर्शी प्रशासन के कार्य किया है। यही नहीं, बिना खर्ची, बिना पर्ची जरूरतमंद काफिले बेरोजगारों को सरकारी नौकरी देना, प्रशासनिक फैसलों में पारदर्शिता लाना मुख्य रूप से सरकार की उपलब्धियां हैं। भाजपा कैडर को गर्व रहता है कि हरियाणा में जितने बच्चों को रोजगार मिले हैं वे बिना रिश्वत और बिना सिफारिश में दिए गए हैं। युवा वर्ग के भीतर खुद में काबिलियत तराशने की यह ललक पैदा हुई है जो वास्तव में नए हरियाणा की तरफ अग्रसर करती है। इस जन आशीर्वाद यात्रा में जनता का क्या रुख रहेगा यह तो भविष्य के गर्भ में है, लेकिन इतना तय है कि बिखरे हुए और हताश विपक्ष के बीच से जन आशीर्वाद यात्रा की जो मशाल मनोहर लाल लेकर चले हैं, निश्चय ही उस मशाल की रोशनी में भारतीय जनता पार्टी फिर से अपने इरादों को पुरजोर रोशन कर सकती है। ब्यूरो रिपोर्ट, सिटी तहलका। Subscribe now, then press bell icon. Never miss an update.